기소하겠다! 진다만! 기소하겠다! 진다만! 자주원! 렉기션! 자주원! 렉기션! 사티오, 아지 아베, 아지 아베, 소니팟께 사레 가오세 기사니 카테 오르케 헤 और जो मोर्चा ने कॉल दी थी डीजल पेट्रोल की बड़ी कीमतों के खिलाफ ये प्रदर्शन था भाइयों ट्रैक्टर वो किसानों का जहाज होता है ना ये ऊपर खाबड़ धरती में रुकता ना ये रोड पे रुकता लेकिन आज इस मोदी सरकार ने हमें मजबूर कर दिया है कि हमें अपना ट्रैक्टर अपना जहाज भी इस तरीके से रस्से से खींचना पड़ रहा है पहली बात तो ये हमें हमारी फसलों की कीमत नहीं दी गई इस वजह से हमारा आज भी 45 लाख करोड़ रुपया सरकारों की तरफ बकाया है सरकार हमारा 45 लाख करोड़ नहीं दे रही उल्टा जो 10 लाख करोड़ का सरकार की गलत नीतियों के कारण हमारे ऊपर कर्ज है वो बार बार मांग रही है तो पहली बात तो फसलों की कीमत ना मिलने के कारण हमारे पास पैसे ही नहीं और अब जो थोड़े बहुत पैसे थे वो भी खत्म हो गए क्योंकि पेट्रोल 100 से ऊपर जा चुका है डीजल लगभग सेंचुरी मारने को तैयार बैठा है हरियाणा की बात करें ट्यूबवेल कनेक्शन जो बिजली वाले हैं वो कनेक्शन दिए नहीं जा रहे 80,000 के पैसे ले रखे हैं पैसे जमा करा रखे हैं अब डीजल है डीजल हमारी पहुंच से बाहर हो गया है तो आज किसान मजबूर कर दिया इस सरकार ने कि हम इस तरीके से अपने जहाज को अपने ट्रैक्टरों को रस्सा बांध के खींच रहे हैं लेकिन मोदी सरकार कान खोल के सुन ले किसान ना डरेगा ना झुकेगा ना दबेगा ना पीछे हटेगा किसान सिर्फ आगे जाएगा 22 तारीख को संसद के बाहर जाएंगे किसान और इस सरकार से हिसाब मांगेंगे जिसने हमारे खिलाफ 3 काले कानून जबरदस्ती बना दिए जो सरकार हमें एमएसपी गारंटी कानून नहीं दे रही है तो ये सरकार मोदी सरकार तैयार हो जाए अब इस देश का असली मालिक इस देश का जमींदार इस देश का जवान किसान नौजवान 36 बिरादरी का भाईचारा अपने सवालों का जवाब लेने के लिए 22 तारीख को संसद में आ रहा है और जिस तरीके से पेट्रोल डीजल में लूट मचा दी है सरकार ने पहले जब सरकार के सत्ता में आने से पहले 1 लीटर पेट्रोल डीजल पे 22 रुपए का टैक्स होता था 2014 से पहले आज मोदी सरकार के राज में वो टैक्स 52 रुपया लीटर हो गया है पिछले 10 महीने में पेट्रोल डीजल पे टैक्स लगा के इस सरकार ने देश की जनता से 2,94,000 करोड़ रुपए लूटने का काम किया है अब देश की जनता मिलजुल के सारी लूट का हिसाब किताब मोदी सरकार के साथ करेगी किसान एकता जिंदाबाद किसान एकता जिंदाबाद मोदी सरकार जिंदाबाद खट्टर सरकार जिंदाबाद